वेलकम बैक टू द चैनल। आई होप यू गाइस डूइंग एब्सोल्युटली फाइन। एक्चुअली टुडे आज मैं जा रहा हूँ मुगल सराय विच इज़ कॉल्ड पंडित दीनदयाल उपाध्याय राइट नाउ, एंड नेम ऑल्सो हैज़ चेंज, यू गाइस मस्ट बी नो। सो एक्चुअली क्या अपडेट है कि मैं जा रहा हूँ पंडित दीनदयाल उपाध्याय अपने फादर को पिक करने के लिए। उनकी ट्रेन है 7:30 बजे और ही इज़ कमिंग फ्रॉम बेंगलोर। तो मेरी ट्रेन अभी अराउंड 10 बजने वाली है। मेरी ट्रेन आने वाली है, सिर्फ 5 मिनट टाइम है ट्रेन आने को। राइट नाउ इट्स 10 PM इन द नाइट और कुछ भी विजिबल नहीं है। और मैं जिस फ़ोन से व्लॉगिंग कर रहा हूँ एक्चुअली ये है Oppo Reno 6 5G और इसके फ्रंट कैमरे से ये व्लॉगिंग कर रहा हूँ। एक्चुअली यहाँ पे लाइटिंग थोड़ी अच्छी है तो इसके वजह से मैं थोड़ा सा लाइटिंग का सहारा ले रहा हूँ। और आगे पता नहीं लाइटिंग होगी कि नहीं, फिर भी जितना भी मैं दिखा पाऊँगा दिखाऊँगा। फ़िलहाल के लिए आप स्टेशन देखो। ये मैं Oppo Reno 6 के डबल वीडियो मोड से, फ्रंट कैमरा और बैक कैमरा दोनों इसका काम में आता है। और मैं अपने साथ ये वाटर बॉटल कैरी कर रहा हूँ। आई हैव ऑल्सो मास्क। तो अभी ट्रेन का इंतज़ार करते हैं। बाकी जो भी फीचर इससे भी एक्सप्लोर कर रहा हूँ क्योंकि मैंने अभी नया फ़ोन लिया है और फ़ोन लेने का रीज़न ब्लॉगिंग ही है। बताओ कि स्टेशन कैसा लग रहा है। मैं अपने लेवल पे ट्राई करा रहा हूँ स्टेशन। आई होप कि आपको स्टेशन अच्छा लगा हो, पसंद आया। ये फूड कोर्ट है और मैं यहाँ से भी कुछ लेने वाला तो हूँ नहीं बिकॉज आई हैव कम्प्लीटेड माई डिनर। और पूर्णिया के मोस्टली बारे में अगर आपको मतलब जानना है तो कुछ भी जानना है मेरे नेटिव प्लेस के बारे में या बिहार के बारे में तो मैं ज़रूर उस पर वीडियो बना दूँगा। आप बस मुझे बता दीजिए। और बाकी की जो भी बातें, ये मेरा आउटफिट है, आज मैं ये पहन के जा रहा हूँ। आपको दिखा देता हूँ पूरा। चालू करेंगे। मेरे एक फ्रेंड है, उनका नाम सुधीर है, A to Z ट्रिप के नाम से चैनल चलाते हैं। तो उनसे भी मिलेंगे कभी बिकॉज़ ही इज़ ऑल्सो अभी भारत भ्रमण पे हैं और मेरी ट्रेन शायद आ गई है। तो मैं आपसे थोड़ी देर में मिलता हूँ ट्रेन में। ये तो इस ट्रेन से मुझे चलना होगा तो काफ़ी फास्ट आ रही है। आई शुड बैक टू माई सेल्फ। थोड़ा मुझे पीछे ही हट जाना चाहिए। तो ट्रेन जैसी लगती है उसके बाद हम आपसे मिलते हैं। You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. तो ये है ट्रेन का अंदर का इंटीरियर। मोस्टली आप लोगों ने देखा होगा पैसेंजर ट्रेन ऐसी होती है। ये है, यहाँ पे सीटें बहुत सारी खाली है, लोग लेटे हुए हैं। You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now?
टाइम हो रहा है कुछ 11:40 PM रात के, और हम अपने टाइम को पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन यानी मुगलसराय जंक्शन को टच कर चुके हैं, और सर प्लेटफॉर्म पे गाड़ी जा रही है प्लेटफॉर्म की तरफ। और ये फ़िलहाल अभी रात का नज़ारा है, और ठंड भाई साहब बढ़ गई है। देख लो भाई, ये हैवी लोग हैं, चलते ट्रेन से उतर जाते हैं लोग। तो ये हम हैं मुगलसराय पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन पे। तो ये हम आ गए पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन पे, और पीछे मेरी ट्रेन है जो जिस ट्रेन से आया हूँ वो ट्रेन है। और ये प्लेटफॉर्म नंबर 7 यानी मैं 6 पे हूँ। तो या मैं 6 पे हूँ, पीछे मेरे पीछे देख सकते हो। हम प्लेटफॉर्म नंबर 6 पे ही आ चुके हैं, और अब मुझे जाना है अपने घर की ओर। तो ये है एलिवेटर भाई साहब जाने के लिए। तो भाई साहब राइट नाउ मैं पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन के बाहर खड़ा हूँ, और टाइम ऑलमोस्ट 12:15 हो रहा है। ट्रेन 11:40 पे आ गई थी, 20 मिनट लगा बाहर आने में। और मैंने अंदर का शायद प्लेटफॉर्म का शूट किया है, आप देख लेना। और क्योंकि अभी बहुत थका हूँ, नींद आ रही है मुझे, तो मैं पता नहीं क्या बोल रहा हूँ। मैं थोड़ा सा सोचा कि बाहर का आपको स्टेशन दिखाता हूँ, काफ़ी खूबसूरत है, और आप पहले देख लो। Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, इन पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन, और अराउंड मैं 6 बजे के आसपास में यहाँ पे पहुँच गया था। और मेरे फादर की ट्रेन ऑलमोस्ट आने वाली है, राइट नाउ अभी 7 बजने को है। और शायद मैं अपने फादर को ना दिखा पाऊँ, बिकॉज ऑफ कोर्स प्राइवेसी मुझे रखनी है, और पता नहीं कंफर्टेबल होंगे या नहीं होंगे। आई आस्क टू माई फादर इफ़ ही इज़ अलाउ, तो आई एम डेफिनेटली गोना शो हिम तो फॉर नाउ, बिकॉज ही इज़ गोइंग टू कम, तो आई एम नॉट गोना शूट अगेन for the vlog, and thank you. lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds